Yes, the third stanza is yes, in spite of all. हाँ, इन सब के बावजूद. It means second stanza में कवि ने कहा कि over darkened ways, gloomy days. It means नकारात्मकता है, लेकिन उन सब के बावजूद. Yes, in spite of all, उन सब के बावजूद some shape of beauty, सुंदरता की कोई आकृति, कोई मूरत moves away the pall, pall mean cover, पर्दे को हटा देती है, हमारी उदास आत्मा के ऊपर से पर्दे को हटा देती है. From our dark spirits, हमारी अंधेरी आत्मा के ऊपर से. सच वो प्रकृति से सुंदरता की एग्जाम्पल्स देता है, तस्वीरें देता है. कैसे? सच द सन, इसी तरह सूर्य, द मून, चंद्रमा. ट्रीज ओल्ड एंड यंग, वृक्ष चाहे पुराने हो या युवा हो या नए हो. स्प्राउटिंग ए शेडी बून, वो शीतल छाया का वरदान अंकुरित करते हैं. स्प्राउटिंग मीन अंकुरण करना, पैदा करना. ठंडी छाया का वरदान पैदा करते हैं किसके लिए? फॉर सिंपल सीप, सीधी सादी भेड़ों के लिए. एंड सच, और इसी प्रकार ऐसे ही आर डेफोडिल्स, वो नरगिस के पीले फूल बहुत सुंदर होते हैं. विद द ग्रीन वर्ल्ड, इस हरे संसार में, इस हरियाली के बीच में, दे लिव इन, जहां वो पैदा होते हैं, जहां वो रहते हैं, जहां वो खिलते हैं. एंड क्लियर रिल्स, और वो स्वच्छ नदी नाले, रिल्स मीन स्ट्रीम्स, छोटे छोटे धाराएं पानी की. दैट फॉर देमसेल्व्स, जो स्वयं मिलकर के एक कूलिंग कावर्ट में एक ठंडा शीतल आश्रय स्थल बनाती हैं. अगेंस्ट द हॉट सीजन, गर्मी के दिनों के विपरीत में, गर्मी के दिनों में ठंडा स्थान बनाती हैं. द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, और जंगल के मध्य की झाड़ियां, ब्रेक मीन्स बुश, झाड़ियां, बसेज, जब झाड़ियां लिखा तो बुशेज आएगा, BUSHES, और जंगल के मध्य की झाड़ियां. रिच विद ए स्प्रिंकलिंग, जो टिमटिमाते हुए फेयर, सुंदर मस्क रोज ब्लूम, खिले हुए कस्तूरी गुलाब से खिली रहती हैं. इट मीन्स यहाँ कवि ने एक नेचुरल ऑब्जेक्ट्स का एग्जाम्पल दिया है कि सुंदरता प्रकृति में है, आर्टिफिशियल में नहीं है. हैंडसम इज ही हु हैंडसम डज, इट मीन्स कार्य में है, प्राकृतिक आवरण में है. एक बार हम रिवाइज करेंगे. सम शेप ऑफ ब्यूटी मूव्स अवे द पाल, यस इन स्पाइट ऑफ ऑल. ये हमारा एक तरह से राइम स्कीम बन गई है. ए पहले लाइन क्या कहती थर्ड स्टेंजा की? यस इन स्पाइट ऑफ ऑल, हाँ इन सब के बावजूद, सम शेप ऑफ ब्यूटी मूव्स अवे द पाल, पर्दे को हटा देती है. फ्रॉम अवर डार्क स्पिरिट्स, हमारी अंधेरी आत्मा के ऊपर से. सच द सन, द मून, इसी प्रकार सूर्य, चंद्रमा, नए और पुराने वृक्ष, स्प्राउटिंग ए शेडी बून, ठंडी छाया का वरदान देते हैं. फॉर सिंपल शेप, उन सीधी सादी भेड़ों के लिए. एंड सच आर डेफोडिल्स, और इसी तरह नरगिस के पीले फूल बड़े सुंदर होते हैं. विद द ग्रीन वर्ल्ड, इस हरे संसार में जहां वो खिलते हैं. दे लिव इन, जहां वो रहते हैं. एंड क्लियर रिल्स, और वो साफ स्वच्छ नदी की धाराएं, पानी की जल धाराएं. दैट फॉर देमसेल्व्स, जो स्वयं मिलकर के एक कूलिंग कावर्ट मेक, एक ठंडा शीतल आश्रय बनाती हैं. अगेंस्ट द हॉट सीजन, गर्मी के दिनों में. द मिड फॉरेस्ट ब्रेक, और जंगल के मध्य की झाड़ी. बुश रिच विद ए स्प्रिंकलिंग, जो टिमटिमाते हुए सुंदर और फेयर मस्क रोज ब्लूम, कस्तूरी गुलाब से खिली रहती हैं.